गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों। अभी देखते हैं। चाबी लगाते ही इसका लाइट वगैरह सब जल रहा है। ये देखिए जैसे लाइट्स वगैरह इसका जल रहा है, लेकिन ये गाड़ी स्टार्ट करते ही मतलब कुछ साउंड नहीं आ रहा है अंदर से। बस किट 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 कर आवाज़, टिक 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 मतलब टैपेट टैप का आवाज़ कर रहा है बस। बाकी गाड़ी क्रैंक नहीं हो रहा है, सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रहा है, कुछ नहीं। स्टार्टर वगैरह कुछ काम नहीं कर रहा अभी बोनेट खोल के देखते हैं। प्रोबेबली बैटरी लो होने के कारण हो सकता है, तो इसका बैटरी ही चार्जिंग में बिठा के देखूँगा। अगर चार्जिंग फुल करने पे हो गया तो ठीक, नहीं तो फिर कुछ और करेंगे, देखते हैं। पहले बैटरी खोल देता हूँ। यहाँ से किट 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 का आवाज़ आता है बस एक दो बारी, फिर बंद हो जाता है। फिर चाबी को फिर से घुमाने पे फिर से वही किट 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 का आवाज़ करता है बस। अब बैटरी को ही निकाल के देखता हूँ, उसके बाद इसको चार्जिंग के लिए भेज दूँगा। अगर चार्जिंग में ठीक हो गया तो ठीक।